दोस्तों, जब एक बूढ़ी माँ खराब बोतल में पीने के पानी भर रही होती है, तभी उसका बेटा उसे देख लेता है और उसके डिब्बे को फेंक लेता है। तब उसका बड़ा भाई उसे देख लेता है और अपनी माँ के लिए ऐसा जबरदस्त गिफ्ट बनाने वाला है कि अगर आप भी देखते ही रह जाएंगे। उससे पहले इस भाई के लिए एक लाइक तो बनता ही है। और फिर उसके बेटे बांस के लेकर काट लेता है और अपनी कलाकारिता से बांस की एक जादुई पानी का जग तैयार कर लेता है और अपने माँ को जाकर दे देता है। और वो माँ भी बहुत खुश हो जाती है और अंत में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बोल ही देती है।